गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह सुबह का रूटीन है हमारा, कोई कुछ कर नहीं सकती मैं। यहाँ पे मैं पी रही चाय, और ये जो निमकी वाला बिस्किट ना मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है तो मैं बीच में लेके आती तो 1-2 बिस्किट भी खा रही हूँ। और साथ ही साथ मैं यहाँ पर नया लगा कर टिफिन की तैयारी कर, उसको मैं दे के खाने के लिए अभी टिफिन की तैयारी कर। टिफिन के लिए जो मेरे पास ना बन पड़ा हुआ है, तो मैं सोचा कि ना उसको मैं टिक्की बना देती। तो मैं सोचा तो क्या टिक्की बनाऊँ, तो आलू उबला हुआ था, मैं सोचा आलू का टिक्की बना देती और उसमें सॉस वॉस लगा के अच्छे से फिलिंग कर दूँगी। तो पहले टिक्की बनाती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ कैसे मैं फिलिंग करती हूँ।